जो है वो 9 तारीख को KTF की तरफ से जो है ये मेडिसिन कैंप लगाया जा रहा है सैयद टेंट में। और इसके बाद जो है ये फल भी आ चुके हैं, ये देखें सारे फल वगैरह आ गए। ये हमारे साथ साथ में ये सारी जो है वो दवाइयाँ साइड के भी केले वगैरह जो है ये उतारेंगे। ये जो पैकेट औरतें हैं उनके लिए पैकेज बनाए थे, वो हमारी सारी औरतें इनको टोकन के हिसाब से जो है वो दवाइयाँ